अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज मैं जिस फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट के साथ हाजिर हुआ हूँ उसका नाम है पेल्मोनॉल। आज मैं आपको इसके साइड इफ़ेक्ट, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस और यूजेस के बारे में तमाम इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड करूँगा। तो आइए बात करते हैं पेल्मोनॉल सिरप की। और इसकी जो फार्मूलेशंस है वो है टर्पिन हाइड्रेट, पोटेशियम बाइकार्बोनेट, अमोनियम क्लोराइड, मेंथोल। ये टोटल 10 फार्मूलाज पर मुश्तमिल है और ये बुनियादी तौर पे एक कफ सिरप है, यानी कि खांसी का सिरप है। और इसमें कुछ हर्बल इंग्रेडिएंट भी शामिल होते हैं जो सांस लेने के इशू को भी सॉल्व करते हैं। और ये एक एंटी हिस्टामाइन और एंटीवायरल ड्रग है। अब आते हैं इसके यूजेस की तरफ। तो अगर खुश खांसी हो या बलगमी खांसी हो तो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है। और एंटी हिस्टामाइन होने की वजह से जो एलर्जी के कुछ सिम्टम्स होते हैं या अलामात होती हैं, ये उनको भी ट्रीट करता है या उनका भी इलाज करता है, जैसे कि रैशेस होना, इचिंग होना, खुजली या खारिश होना, छींके आना, स्नीजिंग होना, रनी नोज, नाक से पानी बहना या आँखों से पानी बहना, इन सब। और सांस की नाली में कोई भी तंगी हो या सांस लेने में दुश्वारी हो तो उसके लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। और इसके साथ ये भी बताता चलूँ कि ये प्रेगनेंसी में भी इस सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन होना, सर दर्द होना, मुंह का खुश्क हो जाना या डिहाइड्रेशन हो जाना, पानी की कमी हो जाना। और इसका जो दुरुस्त तरीका इस्तेमाल है वो ये है कि बड़ों के लिए 1 या 2 टीस्पून दिन में 3 टाइम इस्तेमाल करने होते हैं। और ये आप पानी के साथ मिला के, यानी कि नीम गर्म पानी के साथ मिलाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं या ऐसे भी आप इसी तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो बच्चे हैं उनके लिए आधा टीस्पून दिन में 3 मरतबा या 2 मरतबा इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और मैं आपको एडवाइस करूँगा कि कंसल्ट योर डॉक्टर इफ कफिंग डज नॉट स्टॉप इवन आफ्टर टेकिंग पेल्मोनॉल सिरप। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और आपके लिए इंफॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ ही वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए। अपना और अपने अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।